सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शैलेश एक्सपेरिमेंट। हाँ तो गाइस, आप सभी को तो पता चल गया होगा कि गर्मी आ चुके हैं और गाइस इसी के लिए मैंने एक टेबल फैन बनाया है जो कि गाइस स्टडी करते समय मस्त हवा लेते हुए अपना पढ़ाई भी कर सकते हो और अपना गेम भी खेल सकते हो। तो फ्रेंड, ये टेबल फैन आप सभी को थोड़ा सी भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चलिए गाइस, आज की इस धमाकेदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
गाइस इस मिनी टेबल फैन को आप सब किसी भी दीवार पे इसको सेट कर सकते हो। और गाइस मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि गाइस आप सबको स्क्रीन में दिख रहा होगा ये मेरे पास नहीं था, तो गाइस इसीलिए मैंने इस टेबल फैन को दीवार पे सेट नहीं किया। सो फाइनली गाइस हमारा मिनी टेबल फैन पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। और गाइस इस टेबल फैन को चलाने के लिए आप सभी को 12 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगा। तो फ्रेंड आप सब देख सकते हो कि मैंने एडाप्टर का यूज करूँगा इस टेबल फैन को चलाने के लिए। और फ्रेंड इस टेबल फैन की खास बात यह है गाइस कि इसको आप सब अपने ज़रूरत के हिसाब से इसकी स्पीड को कम ज़्यादा आसानी से इससे कर सकते हो। और गाइस आप सब देख सकते हो ये कितना पावरफुल है। और फ्रेंड ये मिनी टेबल फैन की सहायता से आप इसके सामने बैठकर अपना पढ़ाई वगैरह भी आसानी से कर सकते हो। और फ्रेंड इसके फैन को आप सब किसी भी डायरेक्शन में आसानी से इसको रोटेट कर सकते हो। तो फ्रेंड आज की ये खतरनाक वीडियो आप सभी को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके एक बार मुझे ज़रूर से बताना। तो मिलते हैं गाइस इसी को और इंटरेस्टिंग और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।